हेलो दोस्त, आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी 2 लेवल 5 और लेवल 2 का कट ऑफ आ चुका है। लेकिन ये कट ऑफ असली नहीं है, नकली है। कहिएगा मजाक चल रहा है क्या? मजाक नहीं, हकीकत है। नकली क्यों है? क्योंकि ये केवल आपको टाइपिंग टेस्ट देने के लिए कट ऑफ बना गया है, न कि इससे निर्धारित होगा कुछ कि आपका सिलेक्शन 5 में होगा या 2 में होगा। क्योंकि इसमें नॉन टाइपिंग पोस्ट भी है और पोस्ट प्रायोरिटी आपका देखा नहीं गया है। कुछ लोगों का कमेंट ये भी है कि डिफरेंस क्या है, जब लेवल 2 और लेवल 5 का कट ऑफ में बहुत डिफरेंस है तो कम नंबर वाले को ज़्यादा नंबर वाले कट ऑफ में पोस्ट मिलेगा क्या? एग्जाम्पल सिंपल सी बात करूं, अगर किसी आरआर ऐसे नहीं, थोड़ा सा दिखा के वेबसाइट पे मैं कटअप का पूरा डिटेल बनाया था। साइको टेस्ट का डेट आ गया है, वो आपको पता ही है। तो मैं एक आरआरबी ले लेता हूँ, कोई भी जो ऑफिशियल कटअप आया है उसमें हम डिस्कस कर लेते हैं आपके साथ। एक भुवनेश्वर ले लीजिए। भुवनेश्वर में यूआर के लिए ही लेवल 5 और लेवल 2 के लिए 76 है। तो क्या 76 वाला कैंडिडेट के लिए लेवल 5 बंद हो गया? कुछ लोग कहेंगे नहीं, और यही हकीकत है, नहीं बंद हुआ है। हर आदमी, चाहे उसके नंबर 70 हो, चाहे 75 हो, चाहे 80 हो, अगर टाइपिंग टेस्ट के लिए क्वालिफाई कर गया, यानी 70 से ऊपर है, यानी 70.34 से ऊपर है और 76.97 से ऊपर है, कहीं भी नंबर है, तो वो कैंडिडेट लेवल 5 और लेवल 2 के लिए, दोनों के लिए क्वालिफाई होगा। तो लोग कहेंगे ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि पोस्ट प्रायोरिटी से जो टाइपिंग टेस्ट का ये कट ऑफ दिया हुआ है, आप एक ही आरआरबी में देखेंगे तो लेवल का बहुत डिफरेंस है। देखिएगा 79 से 73 है, कई जगह पे देखेंगे 81 और 74 है, 6, 7, 8 नंबर का गैप है। कुछ लोग कह रहे थे कि इतना रेंज नहीं बनाओ, आपको वीडियो में पहले में ही, तो यहाँ पे देखिए ऑफिशियल कितना डिफरेंस है। कई जगह 77, एक ही एग्जाम में 80 और ये है, एक में 70 और 77 भी है, नज़दीक भी है, कई जगह तो बहुत दूर दूर भी है। यानी कई कम्युनिटी में देखेंगे तो बहुत सारा रेंज का अंतर पड़ गया है दो लेवल में। जैसे यहाँ पे देखिए एसटी में, एसीटी में यहाँ 60, 66 है, कई जगह यही देखिए 78 और 85 है। कितने नंबर का रेंज है? 7 नंबर का तो रेंज केवल टाइपिंग टेस्ट में ही है। तो रेंज हमने इसीलिए लिया था, समझिएगा। लेकिन इस रेंज से कोई मतलब नहीं है। टाइपिंग टेस्ट में उसका नंबर आया है जो लोगों ने टाइपिंग टेस्ट वाले, इनके पोस्ट जो लेवल 2 का, लेवल 5 का एक भी पोस्ट, हालांकि जैसे लेवल 2 में 2 से 3 या 4 पोस्ट होंगे, लेवल 5 में 3, 4, 5 पोस्ट अलग अलग होंगे, इनमें से कोई एक पोस्ट सिलेक्शन कर लिया है। क्या कर लिया है? पोस्ट सिलेक्शन कर लिया है, इसलिए उसका टाइपिंग टेस्ट में नंबर है। ना इसको समझ ले कि ये कट ऑफ है, ऐसा गलती नहीं कीजिएगा। तो कुछ लोग कह रहे हैं कि लेवल 5 में 83 चला गया कट ऑफ का और लेवल 2 में 80 है, तो 80 वाला लोएस्ट के बाद से आगे जो बढ़ेगा वही होगा, क्योंकि 80 से नीचे वाले यूआर में तो आएंगे नहीं टाइपिंग टेस्ट, और टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई नहीं करेंगे तो उनको टाइपिंग वाला पोस्ट तो मिलेगा नहीं। तो इसलिए ध्यान दीजिएगा, ये लेवल वाला कट ऑफ जो है, इस लेवल को कट ऑफ को आपको जाना है भूल, और भूल के क्या करना है आपको? टाइपिंग की तैयारी। और जब ये रिजल्ट आएगा तो आपको टाइपिंग ये सारे तो पोस्ट मिलेगा ही। ये नहीं सोचिए कि आपने यहाँ पे 76 नंबर लाया लेवल 5 में सिकंदराबाद में, तो 84 वाला लेवल 2 वाला आपको पोस्ट नहीं मिलेगा। ऐसा कुछ जरूरी नहीं है। वो डिफाइंड होगा आपकी पोस्ट प्रायोरिटी, और जितने सारे कैंडिडेट है सभी का, ऑल का पोस्ट प्रायोरिटी देखा जाएगा। उसके बाद हो सकता है, मैं एक एग्जांपल ले लूँ कि यहाँ लेवल 2 वाला का 84 नंबर है और एक ही पोस्ट है, और लेवल 5 वाला के 76 है, एक ही पोस्ट है, दोनों एक ही पोस्ट है। एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ। लेकिन ये जो लेवल 2 वाला है, इसकी पोस्ट प्रायोरिटी 6 पहले है, तो ये 6 में शिफ्ट हो जाएगा, तो ये 76 वाला को ही जॉब मिलेगा, या इसके आसपास जो और कैंडिडेट रहेंगे वो मिलेंगे। इसलिए इस कटअप पे पूरी तरह से आप डिपेंडेंट होकर अपनी तैयारी में कुछ टाइम बर्बाद नहीं कीजिए, अपनी तैयारी जारी रखिए। समझ गए होंगे पूरा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मैं पूरी बात वही करना चाह रहा हूँ जो आप समझना चाह रहे हैं। समझना ये चाह रहे हैं कि टाइपिंग स्किल का टेस्ट का कट ऑफ आपका फाइनल सिलेक्शन में केवल इसलिए इम्पोर्टेंट है कि आपको टाइपिंग वाला पोस्ट तभी मिलेगा जब ये क्वालिफाई करेंगे, ना कि अगर लेवल 70 में आपका नंबर है और दूसरे लेवल का कट ऑफ 80 गया है तो 80 वाला नहीं मिलेगा, ऐसा कोई डिफाइंड नहीं है। चलिए, दूसरा क्वेरी था लोगों को, 20 आरआरबी में
8 गुना से ज़्यादा विद्यार्थी है, कहीं पे 100, कहीं पे 200, कहीं पे 50 या कहीं 60। ऐसा क्यों हो रहा है? ये कमेंट है नीरज कुमार जी का। क्या टाइपिंग वाले पोस्ट के लिए नया फॉर्मूला बनाया है? टाइपिंग पोस्ट गुना 8 प्लस 9 टाइपिंग पोस्ट जोड़ दिया तो टोटल जितने कैंडिडेट है उतने बुलाया है। दोस्त, नन टाइपिंग टेस्ट का क्यों टाइपिंग टेस्ट में नाम देगा? सिंपल सी बात है, नन टाइपिंग वाला का तो नाम कभी देगा ही नहीं, आप मैच करो या ना मैच करो। लेकिन 100-200 कैंडिडेट का नाम कैसे आया, इसके लिए मैं बता दूं, थोड़ा सा हिंट बता देता हूं, एग्जैक्ट डाटा तो नहीं मिलेगा। रेलवे को लेना है, जैसे मैं बता दूं 10 पोस्ट है रेलवे में, अभी कोई भी लेवल में एक यूआर की 10 पोस्ट है, उसी तरह ओबीसी की भी कुछ पोस्ट होगी, उसी तरह एसटी की भी होगी, उसी तरह एससी की भी होगी, उसी तरह ईडब्ल्यूएस की भी कुछ पोस्ट होगी। मैं एक यूआर का एग्जांपल दिला रहा हूँ केवल। तो अगर यहाँ पे केवल यूआर की 10 पोस्टें हैं, यहाँ पे देखिएगा केवल यूआर की 10 पोस्टें हैं। अब ये 10 पोस्ट देने के लिए कितने लोगों को बुलाना था? 8 गुना को 80 कैंडिडेट को बुलाना था, यही आप कहना चाह रहे हैं? बिल्कुल, हम भी आप ही की बात यही समझ रहे हैं। आप कह रहे हैं 8 के बदले क्या बुलाना था? 80 बुलाना था। 80 अगर कैंडिडेट को बुलाना था, लेकिन मैं कह दूं कि 80 में कट ऑफ कितना गया है? 73.533, ठीक है। लेकिन जैसे ही 80 को बुलाने के लिए बोला गया तो 1879 कैंडिडेट का तो नंबर ज़्यादा था, 80वें नंबर का जो कैंडिडेट था उसका नंबर 7.33 था। लेकिन 773 पे 10 कैंडिडेट और भी थे, 20 कैंडिडेट और भी थे, 2 कैंडिडेट और भी थे, 4 कैंडिडेट और भी थे। इन 4 कैंडिडेटों को रेलवे आगे के प्रोसेस में इंक्लूड कर लेता है, छोड़ता नहीं है। फाइनल सिलेक्शन में होगा तो आपका एज देखा जाएगा, जिसका ज़्यादा एज रहेगा उसका बेनिफिट मिलता है। लेकिन यहाँ पे 8 गुना कोई फिक्स नहीं है, इसलिए यहाँ पे जो कैंडिडेट उस नंबर पे रहेंगे लास्ट वाले कटअप पे, चाहे किसी भी कम्युनिटी का है, और ऐसे ऐसे करके 10, 20, 50, 60 कैंडिडेट बढ़ जाते हैं। कुछ आपका पीडब्ल्यूडी वगैरह का भी इशू है, उनकी पोस्टों की भी संख्या है, उनके पोस्ट के टेस्टों में कई जगह टाइपिंग के लिए छूट भी दी हुई है, कई जगह नहीं भी दिया है, उसका ऑप्शन उन्होंने चूज किया होगा, वो सारी चीज़ें भी इसमें इंक्लूड होगा। इसलिए पोस्ट थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो, लेकिन नॉन टाइपिंग पोस्टों का इंक्लूजन नहीं है। तो ये 2 क्वेरी था लोगों को, मैंने दोनों क्वेरी का दे दिया है जवाब। तीसरा क्वेरी लोगों का था कि 12 एक मिनट में एक्चुअल कंडीशन पे आ नहीं पा रहा हूँ, जो समझाना चाह रहा हूँ यहाँ पे। 12/8/2022 दिन अच्छा नहीं है टाइपिंग टेस्ट के लिए। कुछ लोग को कहना है रक्षाबंधन है, हो सकता है 13 तारीख से सावन की शुरुआत थी, तो हो सकता है ये त्यौहार हो। आप कैलेंडर देखते होंगे, आपको पता होगा और लग भी रहा है। लेकिन इसके साथ एक चीज़ और जोड़ रहा है, अच्छा दिन नहीं है। आरआरबी गुवाहाटी है, उसका भी एग्ज़ाम 10, 11 और 12 का है। उसमें से 12/8/22 का लेवल 3 का एग्ज़ाम है, और लेवल 3 में तो टाइपिंग नहीं है, लेकिन लेवल 3 का एग्ज़ाम है। लेकिन आरआरबी गुवाहाटी का, बाकी आरआरबी से कोई लेना देना नहीं। लेकिन मैं कहूँ एक चीज़ से ज़रूर लेना है, आरआरबी गुवाहाटी के सारी कैंडिडेटों को एक दिन में एग्ज़ाम होगा, तो उनका सेंटर ऑल इंडिया हो सकता है, यानी उसके आसपास एरिया जितने भी सेंटर अवेलेबल होंगे उसके एरिया में होगा सेंटर। तो वहाँ टाइपिंग टेस्ट के लिए दिक्कत होगी, वहाँ पे शायद टाइपिंग टेस्ट उस एरिया में ना होकर दूसरे एरिया में होगा। तो ये एक कंडीशन है। और दूसरा, टाइपिंग टेस्ट एक ही दिन में है, तो सेंटर लोगों का कहना था कि नज़दीक होगा, ऐसा नहीं है। टाइपिंग के टेस्ट ऑल ओवर इंडिया होगा। और कुछ लोगों का एक और कमेंट था कि हाफ मिस्टेक फुल मिस्टेक क्या है। तो देखिए, मैंने वीडियो बना रखा है, इसके डिस्क्रिप्शन का पहला लिंक आपको मिलेगा, मैं डाल दूंगा। वो हाफ मिस्टेक फुल मिस्टेक का जो कैलकुलेशन का वीडियो है उसको मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से देख लीजिएगा। हाफ मिस्टेक कैलकुलेशन ऐसा है कि आपने बेस्ट लिखना था, आपने BSED लिख दिया, ए नहीं डाला, ये हाफ मिस्टेक में चला जाएगा आपका। लेकिन अगर इसकी कुछ मीनिंग या स्पेस नहीं दिए या कोई चीज़ और कर दिए, पूरी ज़्यादा चीज़ें गड़बड़ कर दिया, तो वो फुल मिस्टेक में काउंट होगा। यानी फुल मिस्टेक के जगह पे कह दूं कि BUSED लिख दिया, तो ये फुल मिस्टेक हो जाता है, क्योंकि ए के जगह पे आपने
यू लिखा है, कुछ ऐसे ऐसे होगा। लेकिन इन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं दीजिए, आपको ध्यान देना है कि करेक्ट टाइप करने की कोशिश करना है जितना हो सकता है। आज है तारीख आपके पास 19 है और इधर है 12, बहुत दिन आपके पास बचा हुआ नहीं है। लग जाइए, चाहे नंबर 0-1 ज़्यादा हो टाइपिंग टेस्ट से या कितना भी हो, क्योंकि ये है स्कूल एग्ज़ाम नहीं, कंपटीशन है। और कंपटीशन में जब आप जाएंगे ना, तो कंपटीशन में कोई पता नहीं कि 30 नंबर वाला को सिलेक्शन हो जाए, 80 वाला को नहीं होता। मेडिकल फेल हो गया या कोई और कारण हो गया, टेम्प्रोरी अनफिट हो गया वगैरह वगैरह। इसलिए आप पूरी तरफ से, जब तक आपकी प्रक्रिया पूरा ना हो, अपने CBT 1 क्लियर किया, 2 क्लियर किया, तो टाइपिंग टेस्ट के लिए लग जाइए, चाहे जितना नंबर हो। थैंक यू, धन्यवाद।